बीजापुर के जंगलों में नक्सलियों और सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ जारी है। दोनों तरफ से रुक रुक कर ठहर ठहर कर फायरिंग हो रही है। IBC 24 की टीम ग्राउंड जीरो कर्रे गुट्टा और दुर्गम गुट्टा के पहाड़ी के नज़दीक पहुंच चुकी है, जहां सुरक्षा कारणों से आगे जाने से हमें रोक दिया गया। ग्रामीणों ने IBC 24 को बताया है कि लगातार 3-4 दिनों से फायरिंग और बम की आवाज़ आ रही है। हेलीकॉप्टर का आना जाना जारी है। ग्रामीणों ने बताया कि भीमारम और पुगप्पा यहां पर CRPF कैंप खोलने के बाद इलाके में नक्सली मूवमेंट में कमी आई है। जहाँ पे सुरक्षा बल भी तैनात है। हालांकि कररगुट्टा में जरूर मुठभेड़ चल रही है और वहाँ पे किसी न किसी प्रकार से अभी भी चारों तरफ से घेर कर रखे हैं। ये उसी इलाके के एक ग्रामीण है जहाँ पे हम इनसे चर्चा कर रहे हैं। दादा, यहाँ पे जो सुरक्षा बल वगैरह आ रहे हैं क्या? पुलिस वाले आते हैं? आते लेकिन पुलिस वाले आते हैं, लेकिन गांव को पूरा घेरा करके जा रहे हैं दिन भर। यहाँ हेलीकॉप्टर भी आ रही है? हाँ, हेलीकॉप्टर जाते हैं, लेकिन आते हैं इधर। कररगुट्टा में फायरिंग वेयरिंग चल रहा है और यहाँ पे सुरक्षा बल रोज आ रहे हैं? हाँ, आ रहे हैं हेलीकॉप्टर। वो भी आ रहे हैं। ये क्या गाँव है जो कस्तूरपुरा? यहाँ पे और किसी प्रकार की कोई परेशानी हो रहा है? नहीं हो रहा। कि ग्रामीणों ने कहा कि यहाँ सुरक्षा बल रोज तैनात हैं और रोज सर्चिंग का अभियान चल रहा है। इसी के साथ साथ कररगुट्टा में अभी भी चारों तरफ से घेर कर रखे हैं माओवादियों को और किसी न किसी प्रकार से अंधाधुंध फायरिंग भी चल रहा है। संतोष तिवारी, IBC 24 बीजापुर। हाँ, 3 दिन से आवाज़ आ रही है सर। क्या चीज़ का आवाज़ आ रही है? फायरिंग की आवाज़ आती है। जब हेलीकॉप्टर आता है उसी टाइम में आवाज़ आती है सर, बाकी टाइम पे नहीं आती है आवाज़। बाकी टाइम पे तो बमबारी की आवाज़ आती है, दूसरा बम फेंकते हैं उस टाइम आवाज़ आती है। क्या यहाँ पुलिस वाले आते हैं? हाँ, पुलिस वाले आरोपी लाते हैं सर।